अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई, उम्मीद करता हूँ सब भाई खैरियत होंगे। दोस्तों मैं मोहम्मद खलील डेरा गाजी का बात कर रहा हूँ। ये माशाल्लाह से 11 बकरियाँ और 20 बच्चे ये कारो करवा रहा हूँ कोहाट में जुम्मा भाई के पास। उस भाई ने पहले पेमेंट जमा करवा दी थी, ये माशाल्लाह लोड करते हैं। बाद का जो नए दोस्त ना वो कहते हैं कि खलील भाई हम आपको पैसे भेजेंगे, आप माल भेजोगे या नहीं भेजोगे। जिस तरह से माशाल्लाह पहले वीडियो में दिखाए थे ना, जब लोड करने से पहले बिना एक एक करके दिखा देते हैं। जो भी कार को करवाना चाहे कार को भी करवा देते हैं। अगर कोई भी फार्म पे विजिट करना चाहे वो भी अलहमदा से कर देता है। ये माल नहीं अलहमदा से हज़ारों की तादाद में और भी जानवर होता है। मैंने इनकी वीडियो लगाई थी, वो मैं आपको डेट बता देता हूँ। ये मैंने इनकी जो है ना 10 तारीख को वीडियो लगाई थी और या 11 या 12 तारीख ये कार को पेमेंट जो है ना उसने ऑनलाइन भिजवा दे। मैं उनका शुक्रगुजार हूँ जो हम पर माशाल्लाह से एतमाद करते हैं। मेरी लोकेशन डेरा गाजी खान है, अगर कोई भी फार्म पर विजिट करना चाहे वो भी कर सकता है। बाकी वीडियो पसंद है लाइक शेयर ज़रूर करना। ये माशाल्लाह से खलील गोट फार्म की तरफ से जा रही हैं। ये देखिए 11 बकरियाँ और 20 बच्चे। एक इसमें गब्बन सोने वाली थी, बाकी सब बच्चों वाली है। बाकी जिस तरह वीडियो में दिखाया था ना आप उसी तरह लोड करवाएंगे। हाँ जुम्मा भाई चेक कर लें, ये आपके सामने गाड़ी पे लोड करते हैं। स्पेशल गाड़ी भी करवा के दी है, 20,000 मेरे ख्याल में गाड़ी वाले ने किराया लिया है और ये लोड करता है जिस तरतीब से वीडियो में दिखाई थी। ये सारी चीज़ होती है अल्हम्दुलिल्लाह एतमाद के ऊपर, लोग करम पर एतमाद करते हैं और हम उसी तरह कारो करवाते हैं। चेक कर लें, गाड़ी पर लोड करते हैं। बाकी वीडियो पसंद है खलील गोट फार्म को सब्सक्राइब करना, लाइक भी, वीडियो अच्छी लगे अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। बाकी आप दोस्तों का कार को वीडियो बनाने का मकसद यही है ना, ताकि आप दोस्तों को पता चले कि माल कार को भी हो रहा है, सेल भी हो रहा है। जो आ नहीं सकता ना वो कार को भी मंगवा लेता है, जो आ जाता है ना वो फार्म पे विजिट करना चाहता है। ये बकरियां नहीं है हज़ारों की तादाद में अल्हम्दुलिल्लाह से, ये तो लाते करके हम इसलिए बनाए ताकि सही माने में चीज़ समझ जाती है। बाकी ये लोड करवाते हैं। जुम्मा भाई चेक कर लें। हाँ जुम्मा भाई ये चेक कर लें, ये अब आपके सामने एक एक करके दिखाते हैं जिस तरह वीडियो में दिखाती है। नंबर 1 पे जा रही है गब्बन सोने वाली। ये सारी चीज़ें तो मतलब जिस तरह वीडियो में दिखाते हैं ना, लोड करने से पहले भी उसी तरह दिखाते हैं एक एक करके। कार को बनाने का वक्त मकसद ये ताकि आप दोस्तों को पता चले कि खलील गोट फार्म का माल कार को भी होता है, नहीं तो फार्म पे जीर की भी कर सकते हैं। लोड करा वेला है, ये नंबर 1 पे जा रही है। ठीक है जुम्मा भाई चेक कर लें। दोस्तों दुआ करने के अल्लाह पाक के नसीब करे। 1 नंबर पे लोड कर दिया और ये 2 नंबर पे जा रही बकरी और ये इसके 2 बच्चे हैं, दोनों मेल हैं। 60 बकरी, ये गुलाबी बकरी है और ये इसके 2 बच्चे हैं तोता फेस में, दोनों मेल हैं। फल छट देता ये एक मेल ये चला गया है और दूसरा ये जा रहा है। 2 बकरियां लोड कर दी हैं। और जुम्मा भाई ये जुम्मा भाई 3 नंबर बकरी जा रही है। ठीक है और इसके साथ ये 2 बच्चे। ठीक है दोनों मेल हैं, दोनों अलग में। ठीक है देवल है, इस तरह वीडियो में दिखाते हैं। और ये अमृतसर बीतल जा रही है 4 नंबर है बकरी और इसके बच्चे जो ना वो मैं दिखाता हूँ। बकरी लोड कर वाला है, ये 4 नंबर बकरी जा रही है और ये इसके 2 बच्चे, एक मक्खी चीना है और एक राजनपुरी है। 7 वाला तू साथ का और दूसरा ये मक्खी चीना जा रहा है। 4 बकरियां लोड कर दें। ठीक है और जुम्मा भाई ये 5 नंबर बकरी जा रही है 60 वाला भाई और ये इसके 2 बच्चे मेल फीमेल है। ठीक है तोता फेस में 60, ये इसके बच्चे लोड कर। और ये 6 नंबर पे जा रही है शेरा पंडित की बकरी 60 वाले, 6 नंबर पे जा रही है और इसके जो बच्चे लोड करते हैं। और ये इसके 2 बच्चे हैं 6 नंबर वाली के बच्चे थे। और ये 7 नंबर बकरी जा रही है। ठीक है खाली माल लाड़ के मेरा सोच रहे जुम्मा भाई ये 7 नंबर बकरी जा रही। ठीक है राजनपुरी बकरी है और ये इसके अब अलग 2 बच्चे हैं। इधर मेहनती लगी लेकिन चीज़ें प्योर है मतलब मेल फीमेल है। ठीक है ये दोनों फीमेल है। 7 नंबर बकरी जा रही है और ये जुम्मा भाई 8 नंबर बकरी जा रही है 60 वाले, ये 8 नंबर बकरी जा रही है। ठीक है और ये इसके 2 बच्चे हैं, एक ये फीमेल है, इसके साथ एक बच्चा था। ठीक है एक के साथ, बाकी के साथ 2 2 3 3 है। कितने नंबर थे? ये जुम्मा भाई 8 बकरियां लोड कर दी। ठीक है और जुम्मा भाई ये नंबर जा रही 9 पे बकरी। ठीक है और इसके साथ 3 बच्चे हैं, बकरी साथ फल लिखा ये बच्चे, इसमें 2 मेल थे और एक फीमेल थी। एक एक बच्चा और एक एक बकरी 7 वाला, ये एक मेल है, दूसरा ये मेल है और ये फीमेल है और ये मेल है। मेरे ख्याल में 2 फीमेल थे 1 मेल थे। 7 ये लोड कर दिए हैं 9 बकरियां चेक का बस होता। और ये 10 नंबर बकरी जा रही 60 और इसके साथ जो ना 2 मेल थे। ठीक है और दूसरा मेल ये है। ठीक है
ये एक एक करके दिखाते हैं माशाल्लाह। ये होता है कारगो अफ्रीका 60 और दूसरा मेल ये जा रहा है। 10 बकरियां लोड कर दी है क्या लास्ट में बोलो। और ये 11 नंबर पे बकरी जा रही है। बकरी 10.5 बहुत फल आ। ये 11 नंबर बकरी और ये इसके 2 बच्चे हैं, एक फीमेल है, दोनों फीमेल है मेरे ख्याल। चल 60 दूसरी ये 60 वाला ये भी 150। बाकी जो ना मैं गाड़ी का नंबर दिखा देता हूँ, ठीक है। ये जो मैं भाई गाड़ी का नंबर है, ठीक है।